हेलो गाइस, आज हम बनाने जा रहे हैं करेले की सब्जी। करेलों को हमने काट लिया है। करेलों को हम नमक लगा के रख लेंगे। थोड़ी देर बाद हम करेलों को धो लेंगे। प्याज को हमने कट करके काट लिया है। अब कढ़ाई में हम तेल डाल लेंगे। अब करेलों को हमने मसाला लगा लिया है। करेलों को हम तेल में डाल देंगे। करेले फ्राई हो गए हैं। करेले निकाल लेंगे। अब प्याज भी फ्राई कर लेंगे। करेलों में डालने के लिए हमने मसाला तैयार कर लिया है। प्याज फ्राई हो गए हैं। हरी मिर्ची डाल देंगे। करेले भी डाल देंगे। मसाले भी डाल देंगे। ढक्कन लगा देंगे।